तो हाय गाइस, वेलकम बैक बजस कॉलोनी में। तो गाइस देख लो, आज हमारे बजस कॉलोनी में इतनी ऐसी धूम धड़ाका हो गई है हरी सब्जी देख के। तो गाइस हमारे बजस को हरी सब्जी बहुत पसंद ही है। तो गाइस देख लो कितने एक्टिव हो गए। तो गाइस इसको अंदर हम टांग देते हैं, तो टांग दिया गाइस बजस कॉलोनी में। तो देख लो अब थोड़ी देर से बजस खाने लग जाएंगे। तो इसमें ये की ही कमी है। तो वो क्या कमी है? वाटर की कमी है। तो गाइस दिखाता हूँ आपको वाटर। तो देख लो गाइस, इनका पूरा वाटर खत्म हो गया गाइस। तो इसमें वाटर रख के आगे की वीडियो शूट करेंगे। तो गाइस देख लो, वाटर भी रख दिया है। तो लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए।